हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल किचन एंड स्टिच पॉइंट। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ हल्दी सौंठ और अजवाइन के लड्डू, जो कि सर्दियों में खाए जाते हैं और ये सर्दी खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये हमारे सेहत के लिए भी बहुत अच्छे हैं सर्दियों में। स्पेशली ये सर्दियों की ही मिठाई है एक तरीके से। तो ये बहुत हेल्दी भी होते हैं क्योंकि इसमें सौंठ होती है और गुड़ होता है। सर्दियों में चीनी नुकसान करती है, तो गुड़ ज़्यादा खाया जाता है, तो इसमें मैंने गुड़ का भी यूज किया है। तो गुड़ होता है, अजवाइन होती है, इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है ये। और सर्दी में तो बहुत ही अच्छा होता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, एक कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई में हम थोड़ा सा घी डालेंगे और गोंद गोंद को हम फ्राई करेंगे। गोंद फ्राई करने के बाद मैंने यहाँ 500 ग्राम आटा लिया है। और इस आटे को हमें घी में भून लेना है। अब आटे को हमें पूरा फ्राई मतलब नहीं भूनना है, अच्छे से हल्का भुन जाने पर हम इसमें हल्दी डालेंगे और सौंठ डालेंगे। उसके बाद अजवाइन, और एक कटोरी मैंने यहाँ बुरादा लिया है नारियल का, और थोड़ी सी मेरे पास मूंगफली थी, वो भी क्रश करके मैंने डाल दी। अब इन सबको हम मिक्स करके भूनेंगे, क्योंकि हाफ आटा मैंने भून लिया था, पूरा नहीं भुना था। उसके बाद हम ये अलग अलग भूनेंगे तो ये जल जाएंगे, स्मेल आने लगेगी, तो हमारे लड्डू थोड़ा सा टेस्टी नहीं बनेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमें आटे में ही मिक्स करके भूननी है। जब आटा बिल्कुल हल्का भुने, उसके बाद हमें ये सारी चीज़ें मिक्स करनी है और साथ में इन सबको भूनना है अच्छे से। कलछी की सहायता से जो इसमें लम्स गुठलियाँ पड़ जाती हैं ना, उसको हमें मतलब ऐसे कलछी से जैसे मैंने हटाया है, ऐसे हटा लेंगे और आटे को अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए, आटा जैसे जैसे हमारा भुनता जा रहा है, वैसे वैसे कितना प्यारा कलर आता जा रहा है इसमें। आटा हमारा अच्छे से भुन गया है। ये देखिए, ये कितना सुंदर कलर आया है। भुनने के बाद सिर्फ ऐसे ही कलर हो जाएगा। तो अब हम गैस को ऑफ करेंगे और इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। ऐसे बड़ी सी थाली वाली में इस तरीके से निकाल लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे, और घी डालने के बाद घी जब मेल्ट हो जाएगा, घी जब तो थोड़े से काजू मेरे पास थे, तो मैंने काजू थोड़े से डाल दिए।
और फिर इसमें काजू डालने के बाद थोड़ा हल्का सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। हल्का सा फ्राई करने के बाद अब जब ये हल्के से भुन जाए तब हम इसमें गुड़ को ऐड करेंगे। गुड़ को थोड़ा सा किसी चीज़ से फोड़ लेंगे, ज़्यादा बड़ा गुड़ नहीं, नहीं तो टाइम लगेगा इसको मेल्ट होने में। तो गुड़ को किसी से थोड़ा सा ऐसे फोड़ के फिर इसको मेल्ट होने देंगे। सर्दियों में गुड़ बहुत अच्छा होता है, पेट साफ़ करता है और वैसे भी हेल्दी है। तो इसमें मैंने गुड़ का यूज किया है और गुड़ ही इसमें यूज करना है, चीनी का यूज हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। इसमें हमें दूध भी का भी मैंने यूज नहीं किया है बिल्कुल भी। अब अच्छे से इसको मेल्ट होने देंगे, ज़्यादा गुड़ को नहीं पकाना है, बस ये मेल्ट हो जाए। और आग जो गैस है उसको लो फ्लेम पे ही करना है, तेज़ नहीं करेंगे। तेज़ करेंगे तो ये जल जाएगा और स्मेल आने लगेगी जो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। तो इसको स्लो गैस पे ही गुड़ को मेल्ट करेंगे। अब इसको एक बर्तन में निकाल के, गुड़ भी हमारा मेल्ट हो गया है। अब गुड़ को हम जो हमने आटे को भूना था उसमें सारे जो मसाले हैं उसी में गुड़ को डाल देंगे। और गुड़ जो कि हमारा अभी गर्म है तो उसको भी हमें हाथ से नहीं करना है। इसी में जो हमने गोंद जो हमने भूना था उसको किसी मतलब गिलास इलास से या किसी से भी वो हल्का सा क्रश कर लेना है, तो वो आराम से क्रश हो जाता है। और फिर एक कलछी की हेल्प से इसको हम मिक्स करेंगे गुड़ को। अपने जो मतलब पूरा मसाला हमने जो लड्डुओं का तैयार किया है, आटा वगैरह जो भी है, वो उसमें अच्छे से कलछी की सहायता से इसको हम मिक्स कर लेंगे इसमें। और ये प्रोसेस हमें बहुत जल्दी जल्दी करना है। और अगर ये ठंडे हो जाएंगे तो लड्डू नहीं बनेंगे हमारे, तो हमें जल्दी जल्दी से ये मिक्स करके लड्डू बना लेने हैं। अगर आपको लगता है कि हमारा ये थोड़ा सा ड्राई है, जो मतलब मिक्सचर हमारा मतलब थोड़ा सा ड्राई है और हमारे लड्डू नहीं बन रहे हैं, तो आप इसमें घी को ऐड कर लें। दूध नहीं ऐड करना है। अगर आप घी ऐड करेंगे तो इसमें से ज़्यादा दिन हमारे लड्डू चलेंगे, जल्दी से ख़राब नहीं होंगे। तो इसमें आप घी ही यूज कीजिए और दानेदार लड्डू बनेंगे, बहुत अच्छे, बहुत टेस्टी। आप सोचोगे अजवाइन कैसे, नहीं, पता भी नहीं चलेगा आपको कि आपने इसमें क्या क्या यूज किया है, और बहुत टेस्टी बनेंगे। तो ये देखिए हमारे लड्डू बन के तैयार हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।